क्या आप भी सर्दी, खांसी, गले की खुराश और भारीपन से परेशान हैं? तो बस एक आसान घरेलू नुस्खा आपकी दिक्कतें आधी कर सकता है। गर्म पानी में एक छोटा टुकड़ा गुड़ डालें और उसके बाद डालें एक चुटकी काली मिर्च पाउडर। बस इतना जैसे ही मिलता है, ये ड्रिंक जादू की तरह काम शुरू कर देती है। काली मिर्च आपके गले की जकड़न और बलगम को ढीला करती है और गुड़ गले को देता है नेचुरल गर्माहट, जिससे खांसी में तुरंत आराम मिलता है। सबसे अच्छी बात, ये छोटा सा ड्रिंक आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ाता है, जिससे आप बार बार बीमार नहीं पड़ते। तो अगली बार गले में खराश हो, सीधे किचन में जाकर बना लीजिए गुड़ और काली मिर्च वाला गर्म पानी। सिंपल, नेचुरल और असरदार।